हेलो दोस्तों, आज ये DOSSound.com से मैंने एक 12 इंच का सबवूफर का ऑर्डर किया था। वो आज आ गया है, तो मैं अभी उसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। देखते हैं अंदर से कैसा है। तो दोस्तों, पैकिंग बहुत अच्छा किया हुआ था। ये बॉक्स के अंदर बहुत सारा थर्मोकोल ये लगाया हुआ था, बहुत सारा लगाया हुआ था, जिससे कोई डैमेज नहीं हो। तो अभी मैं उसको अंदर से खोल के देखता हूँ कैसा है। तो दोस्तों, बॉक्स में ये इस तरह से फिट किया हुआ है, कोई आजू बाजू पैकिंग है नहीं, डायरेक्ट बॉक्स में रख दिया है। और बॉक्स के ऊपर कुछ लिखा हुआ भी नहीं है, क्या है क्या नहीं है। तो अभी मैं उसको बाहर निकालूंगा तब पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं है। तो दोस्तों, ये इस तरह का है, कोई यहाँ पर लेबल नहीं है। यहाँ उसका ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है D120 एंड 4 ohms ऐसा लिखा हुआ है। और यहाँ पर एक सिर्फ स्टिकर लगाया हुआ है और कोई पर्टिकुलर मार्क नहीं है, जैसे इन्फिनिटी और JBL और दूसरी कंपनी आती है उसमें जो मार्क आता है, इस तरह का कोई मार्क नहीं है। और इतना हैवी ड्यूटी भी नहीं है जितना हैवी ड्यूटी होना चाहिए। ये 200 वाट का बोलते हैं। तो अभी उसके साथ में कोई पेपर नहीं है। और ये उसका ये पूरा ये साइड रबर का बनाया हुआ है और ये बीच में ये रफ कौन है, इस तरह से ये सारा बनाया हुआ है। और कुछ इतना लगता नहीं है। कीमत उसकी 3000 रुपया उसकी कीमत है। और इतना पावरफुल फिनिशिंग दिखता नहीं है जितना होना चाहिए। और उसका एक क्लैंप वाला नहीं है, ये डायरेक्ट उसमें सोल्डरिंग करना पड़ेगा या क्लिप लगाना पड़ेगा। इस तरह से ये बनाया हुआ है। तो बस यही है। उसका साउंड टेस्ट तो मैं अभी नहीं करने वाला, लेकिन इतना कोई प्रोफेशनल नहीं दिखता जितना मैं सोचता था कि फिनिशिंग होना चाहिए। इतना फिनिशिंग नहीं है। तो दोस्तों, मैंने अभी देखा, मुझे पता नहीं चला था, लेकिन अभी मैंने देखा ये पूरा यहाँ से पूरा बेंड हो गया है। साइड में से देखो, ये पूरा यहाँ से बेंड हो गया है। तो मैंने अभी देखा, तो अभी मैंने उनको व्हाट्सएप किया है, देखते हैं क्या जवाब आता है। मुझे लगा ऐसा बेंड क्यों है, लेकिन अभी पता चला ये क्यों बेंड है। ये बॉक्स में पूरा खुला पड़ा हुआ था। अगर साइड में कोई पैकिंग रखा होता तो ये प्रॉब्लम नहीं आता। कोई प्रॉब्लम साइड में कोई पैकिंग नहीं, ऊपर बहुत अच्छा पैकिंग किया था, लेकिन साइड में बहुत पैकिंग नहीं था, इसलिए ये पूरा यहाँ से पूरा बेंड हो गया है। तो अभी उसका क्या रिप्लाई आता है उस पर से ये पता चलेगा। तो दोस्तों, उसका साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं कैसा है। अभी कोई सेलर से कोई जवाब आया नहीं, उसको व्हाट्सएप पे पिक्चर भेजा है कि ऐसा हुआ है। तो अभी उसका साउंड टेस्ट कर दिए। 100 वाट का वास कंपनी का एम्पलीफायर है, मोनो एम्पलीफायर है, जो 100 वाट का है। ये बताते हैं, ये 100+ ऐसा लिखा हुआ है यहाँ पर। तो कि उसके पर मैं मोनो एम्पलीफायर से साउंड बजाऊंगा, कैसा बजता है देखते हैं। ये भी म्यूजिक मैंने ऑन कर दिया है।
दूसरा कोई लो बीट वाला बजाएंगे, इसमें तो फुल बीट है इसलिए ये ऐसा दिखाएगा। दूसरा लगाया जिसमें थोड़ा कम बीट है। ये पूरा मोनो एम्पलीफायर है, उसमें बास ट्रबल नहीं है बिल्कुल। तो दोस्तों इस तरह से उसका ये साउंड टेस्ट था। ये मोनो एम्पलीफायर पे मैंने बजा के आपको दिखाया, बिना बास ट्रबल के एम्पलीफायर पर। उसके बाद में दूसरा एक सब वूफर है मेरे पास, उसका टेस्ट करके भी मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या फ़र्क आता है दोनों में। तो दोस्तों मैं ये वही सॉन्ग उसमें लगा रहा हूँ, वही एम्पलीफायर है, वही सब कुछ है। देखते हैं ये कैसा काम करता है। इसका वाइब्रेशन बहुत है, देखो। अभी उसमें मैं लो बीट वाला बजाऊंगा। दोस्तों इतना फ़र्क था जो आपने देख लिया। दो ये भी सब वूफर है, वो था वो .com साउंड .com से मंगवाया हुआ था। ये वाइब कंपनी का है जो ब्रिटिश मेड है। तो ये दोनों का डिफरेंस मैंने आपको दिखा दिया। थैंक यू।